जय श्री राम दोस्तों, एसके ब्लॉग ऑफिशियल में आप सभी का स्वागत है। कैसे आप सब, आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं, आप सभी के सामने हमारे टी सीरीज की हमारे पास यहाँ पर एलईडी रखी हुई है। 32 इंच की एलईडी 32 इंच की यहाँ पर, और ये नॉन स्मार्ट यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाती है। इसका मॉडल नंबर देख लीजिए आप। इसमें इसका आपको मॉडल पूरी नंबर ये सब कुछ जो है 80 सेंटीमीटर एलईडी टीवी टी सीरीज लिखा हुआ है। 4 स्टार ये एलईडी टीवी है, ठीक है। 4 स्टार तो का ये तो TV लगा है। सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं, तो कहीं से भी लग ये जाएगी। यहाँ पे टी सीरीज ओरिजिनल टी सीरीज है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको दिखाएंगे, इसके अंदर रिपेयर करेंगे, और इसमें देखिए दिक्कत क्या है। यहाँ पर अभी सर से पूछवाते हैं और आपको पूरा मैं दिखाएंगे। इसके अंदर आपको दिखाता हूँ, पहले ऑन कर देता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ से ऑन कर दिया, ठीक है। ऑन कर दिया, एलईडी में यहाँ पे रेड लाइट आ चुकी है, और ये इसका रिमोट है। हम इसे यहाँ से कर देते हैं ऑन। तो ऑन होने में समय लेती है, क्योंकि ये दोस्तों कुछ सेकंड बाद चलती है। बोर्ड ही ऐसा लगाया गया होता है यार, ये 6 सेकंड से पहले पेयर ही नहीं होती पाती है रिमोट से। तो देखिए टी सीरीज आ चुका है, लोगो लिखा हुआ। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, प्रॉब्लम है इसके अंदर ऑडियो की। इसमें कोई भी आवाज नहीं आ रही है। देखिए 64 वॉल्यूम यहाँ पे, देखिए ये देखिए, ठीक है ना। इसमें कोई भी वॉइस नहीं है, कुछ नहीं है। आप समझेंगे कि स्पीकर खराब है, तो एक मैकेनिक लेके आया है, तो स्पीकर तो उसने दोस्तों करकुरा लिए होंगे चेंज। तो देखिए यहाँ पे आवाज दिखा दी आपको। अब यहाँ पे देखिए वो जो सेटअप बॉक्स की वॉल्यूम बढ़ी हुई है, सेटअप बॉक्स की बढ़ रही है फुल, और हमारी इसकी पूरी बढ़ रही है। अब दोस्तों देखिए, यहाँ देखिए आप लीड भी देख लीजिए। लीड भी दोनों सारी तीनों बराबर लगी हुई है, लेफ्ट राइट ऑडियो की और वीडियो की। और यहाँ पे देख लीजिए सेटअप बॉक्स में, तो ये देखिए दोस्तों वीडियो में यहाँ पे भी तीनों लीड लगी हुई है ऑडियो वीडियो की। तो फॉल्ट है दोस्तों इसके अंदर ही। अब अंदर है, कैसे ठीक करना है, चलिए दोस्तों अभी आपको खोल के दिखाते हैं। वीडियो को बने रहे लास्ट तक। और दोस्तों आप सभी से एक रिक्वेस्ट हो रहा है, आप ना जैसे मतलब कि आप एलईडी वगैरह कोई ऐसे रिपेयर करते हैं, तो अपने काउंटर वगैरह पे देख लीजिए आपकी स्क्रीन की तरफ कोई पेच वगैरह ना रखा हो, वरना आपका पैनल भी खराब हो सकता है। तो वो ध्यान से करें बिल्कुल, और सावधानी से करें। ऐसा ना हो कि आप जल्दबाजी में कर रहे हो काम और आपकी एलईडी भी खराब हो जाए। तो पूरी वीडियो में बने रहिएगा दोस्तों, तभी आपको समझ में आएगी। आप पूरी वीडियो नहीं देखोगे तो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगी। और जो भाई पूरी वीडियो देखते हैं उनके लिए दिल से धन्यवाद, और पूरी वीडियो में रहिएगा। चलिए इसको खोलते हैं। तो यहाँ पर अभी हमने लीड वगैरह निकाल लिया और इसको करते हैं ओपन। तो इसको हम सीधा कर लेंगे ताकि हाथ जो है हमारा आराम से चल जाए। रिपेयर करने में थोड़ा आसानी हो, हम थोड़ा इस तरह से करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अभी हमारे जो कुछ छोटे छोटे पेच है वो रह गए हैं, बस इनको हटाएंगे और आपको भी फाइनली खोल कर दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत सिंपल है। इसके अंदर आप जा कर के देखोगे तो हमारे चैनल पर आपको बहुत अच्छी अच्छी वहाँ पर एलईडी की वीडियो मिल जाएगी। आपको काफ़ी डिटेल में वहाँ डीपली समझाया गया है, वहाँ पर आप जा कर के देख सकते हैं। काफ़ी अच्छे से वहाँ आपको समझाया गया है, वहाँ जा कर के आप देख लीजिए। कोई ऐसी दिक्कत नहीं आने वाली। कुछ दिक्कत है कमेंट जरूर करके बताएं। यहाँ पर अभी हमने खोल दिए, देखिए किस तरह से जर वगैरह लगे हुए इसके अंदर। तो ऐसा हो जाता है, काफ़ी मॉइस्चर वगैरह आने से हो जाता है यहाँ पर ये। तो देख सकते हैं यहाँ पर अभी ये ओपन कर रहे हैं हम। तो आपको ध्यान से यहाँ पैनल वगैरह ध्यान से निकालने हैं। देखिए यहाँ पर किस तरह से हो रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले स्पीकर की रीडिंग चेक करा देना चाहता हूँ मैं आपको। देखिए यहाँ पर 8 ओम शायद आ रही है। इससे आपको सही नहीं दिख पाएगा, हम दोस्तों उसमें दिखाएंगे। दूसरा मल्टीमीटर लेंगे, क्योंकि इसमें ना क्या होता है, इसमें लाइट ही पूरी फुल स्क्रीन है। आपको थोड़ा इश्यू आएगा। ये देखिए यहाँ किलो ओम्स, मेगा ओम्स, ओम्स सारा कुछ दिखाया जाएगा। तो पकड़िए सर इसे। तो सबसे पहले स्पीकर की कंटिन्यूटी चेक करेंगे, तो ये ओम्स में आएगी रीडिंग। देखिए 246 के आसपास ओम्स में रीडिंग आ रही है, जबकि स्पीकर की प्रॉब्लम है। इसको भी रिपेयर करेंगे इसके अंदर भी। और इधर का स्पीकर पे आ जाते हैं। तो देखिए स्पीकर की रीडिंग अप डाउन हो रही है, वो थोड़ा सा इसमें काम करना पड़ेगा हमें स्पीकर की वायरिंग पे भी। वायरिंग खराब हो जाती है। चलिए दोस्तों बोर्ड को रिपेयर करते हैं। इसलिए भी हमने बनाई हुई है, इसके ऊपर भी आप सबसे पहले तो बोर्ड के अंदर ही प्रॉब्लम है इसमें की रिपेयर। आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगी वीडियो गाइस, आप वहां पर दे सकते हैं। ये देखिए फॉल्ट यहाँ है इसका, ये देखिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ब्लैक कलर का हो रहा है, यहाँ पर ये छोटा सा निशान है,
और यहाँ पर ये आईसी फूकी हुई है इसकी, आप देख सकते हो, देखिए यहाँ पर आईसी फूकी हुई है। तो दोस्तों आप सभी ने फॉल्ट तो यहाँ पर देख ही लिया है। देखिए यहाँ पर किस तरह से ब्लैक हो रहा है, यहाँ पर जो आप ये देख पा रहे हैं। यहाँ पर देखिए ये मेरे उंगली के निशान के यहाँ ये ब्लैक हो रहा है पूरा। आईसी जो है ऑडियो की यहाँ पर पूरी फट चुकी है, बिल्कुल खोल के बेकार हो रही है। तो चलिए इसको करते हैं, यहाँ से खोल लिया हमने, यहाँ से आसपास की चीज़ें जो भी लगी हुई थी। अब हमें इस आईसी को निकालना पड़ेगा बाहर। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ से आयरन लेना होगा और आईसी को निकालने के लिए पहले इसकी हीट सिंक को रिमूव करना पड़ेगा। पहले हम पीसीबी को खोल लेते हैं थोड़ा सा। तो इसके अंदर कुछ 4-5 पेज लगे हुए गाइस, उसको आपको हटा लेना है यहाँ से। स्टेप टू स्टेप देखते रहिएगा, इसकी बिल्कुल भी मत करिएगा गाइस, आपको ना बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। आप कुछ भी मिस्टेक कर दोगे फिर गड़बड़ हो जाएगी आपको, फिर तो आप कमेंट करोगे सर ये हो गया। इसलिए प्लीज़ बिल्कुल भी स्किप ना करें। और आपको और एलईडी इसकी जो वीडियो बनी हुई है, हमने एलईडी की बनाई हुई है, वो आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगी, आप जा करके वहाँ देख सकते हैं। और आई बटन में भी आपको मिल जाएगी काफ़ी सारी, वहाँ पर वीडियो आप जा करके देख सकते हैं। देखिए यहाँ से इसको हटाने के लिए किस तरह से हम यहाँ से इसको हटा रहे हैं। सोल्डर का यूज़ करा जा रहा है और आयरन लगा कर यहाँ बिल्कुल गर्म करके यहाँ से इसको हटा लेंगे। थोड़ा सा इसमें समय लगेगा क्योंकि अच्छे से हमारे पर पहले से लगी हुई है, मशीन के मदद से लगी हुई है वहाँ। देखिए इस तरह से हमने खींच लिया और ये अब निकल जाएगी। एक साइड की हमारी हट चुकी है, अब एक साइड की रह रही है। देखिए दोस्तों यहाँ पर अभी ना हमने वो निकाल लिए। आईसी की हालत देख लीजिए आप कितनी बुरी हो रही है। देखिए यहाँ पर आईसी किस तरह से ख़राब हो रही है, आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए किस तरह से फूकी हुई है आईसी। तो इसको हम यहाँ पर देखिए आईसी की जगह में एक चीज़ आज लगाने वाले हैं। इसको बहुत ही अच्छी चीज़ है, आप देख करके बिल्कुल ना हैरान हो जाओगे, क्योंकि हम इसको आज इतना अच्छे से आपको रिपेयर करके दिखाएंगे। पूरे यूट्यूब पर आपको ऐसी वीडियो नहीं मिलने वाली दोस्तों, आप जा करके ज़रूर देखिए इस वीडियो को पूरा। और दोस्तों मैं ज़रूर शेयर करना। तो चलिए इसको करते हैं यहाँ पर, अभी आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या लगाएंगे हम। तो दोस्तों यहाँ पर हमने थोड़ा सा पेस्ट लगा लिया अपनी चिमटी पर और आईसी को हम यहाँ से हटा रहे हैं। यहाँ पर टेम्परेचर देख लीजिए, हमने फुल टेम्परेचर यहाँ पर करा हुआ है और थोड़ी सी इसकी जो एयर है हमने थोड़ी कम कर दी ताकि आसपास के कंपोनेंट वगैरह ना निकले। तो देखिए यहाँ पर अभी हम इसको हटा रहे हैं, तो आपको ध्यान से हटाना है। देखिए ये देखिए कितने आराम से ये हट चुकी है। तो यहाँ से हम इसको हटा लेंगे और इसको रख देते हैं मशीन को एक साइड में। और देखिए किस तरह से यहाँ पर ये आईसी जो है हमारी निकल के आ चुकी है। देखिए कितनी ख़राब हो रही है, बहुत डैमेज हुई थी ये। तो अब इसकी जगह पर हम इसको देखें, आपको एक चीज़ लगा करके दिखाएंगे, बहुत ही अच्छी चीज़ है और इसका हमारा बिल्कुल 100% हमारा वर्क करेगा यहाँ पर काम वो। चलिए इसको लगाते हैं यहाँ से। पहले इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे थिनर से। देखिए ब्रश की मदद से हम यहाँ पर इसको अच्छे से क्लीन करेंगे। ट्रैक ही खराब हो रहे हैं। दोस्तों आईसी लगाना तो पॉसिबल नहीं है, इसमें पॉसिबल है भी तो उसके लिए दिक्कत बनी रहेगी। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला मॉड्यूल है और मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ जूम करके। देखिए यहाँ पे RGNDL लिखा है, ये मतलब राइट की ऑडियो, ग्राउंड और लेफ्ट ऑडियो यहाँ में देनी है। ठीक है, यहाँ पे DC आप 8 वोल्ट से 24 वोल्ट दे सकते हैं, जो कि रिलेटिव में प्रेजेंट होता है। ये राइट स्पीकर के तार हैं, ये लेफ्ट स्पीकर के तार हैं। तो यहाँ पर ये ऑडियो आपको मिल जाती है यहाँ पर। चलिए दोस्तों इसे लगाने का तरीका बताते हैं आपको। 15 वाट प्लस 15 वाट। चलिए इसको करते हैं यहाँ से और लगाते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमें जो ये वाला, इसमें हम ये वाला लगाने वाले हैं ऑडियो के लिए इसमें। तो यहाँ पर देखिए इसको हम लगाने के लिए देखिए इसका नंबर वगैरह तो आपने देख लिया होगा। एक बार और मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए इसका नंबर वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है।
इसमें देखिए मैं आपको ट्रैक दिखा देता हूँ। इसमें ट्रैक लगने की बिल्कुल भी स्थिति नहीं है। यहाँ आप देख लीजिए, देखिए आपको दिख रहा होगा ट्रैक जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं यहाँ पर, और इसमें बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पर ना ये ट्रैक बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, यहाँ पर ट्रैक बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं। तो आईसी लगाना हमारे लगता नहीं है, हमारी आईसी लग पाएगी, तो हम इसको लगाएंगे। उससे पहले हम यहाँ पर स्पीकर वगैरह यहाँ पर हम इसको रिपेयर कर लेते हैं। स्पीकर रिपेयर करके हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि इसकी स्पीकर में इसकी जो जाली वगैरह की जो पीछे स्पाइडर पे तार वगैरह लगी होती है ना, स्पीकर की मेन तार जो ये वाली इसके अंदर की कॉपर वाली, वो ख़राब हो रही है, तो उसको हम रिपेयर कर लेंगे। इसकी वीडियो भी आपको आई बटन मिल जाएगी, आप जा करके देख लीजिए, बहुत अच्छी वीडियो है। तो चलिए इसको हम रिपेयर कर लेते हैं और फिर आपको फाइनल में दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें क्या है, ये जो मॉड्यूल लगाएंगे ना हम, इसमें एक स्पीकर यहाँ एक स्पीकर यहाँ पहले कनेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर ना हमने स्पीकर भी रिपेयर कर दिए, जो थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर वायरिंग जो है बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम नाम खराब नहीं करना चाहते, तो हमने वायरिंग ही चेंज कर दी। चाहते तो हम ऐसी सोल्डिंग करके अपना जुगाड़ कर सकते थे, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना। हम काम चलाओ काम नहीं करते, बिल्कुल जेन्युइन काम करते हैं और पैसे भी हमारे चैनल पे और हमारी दुकान पे दोस्तों यही खास बात है, एक तो कभी भी किसी को दिल नहीं दुखाया और किसी का भी काम चलाओ काम नहीं करा। या तो मना ही कर दी कि भाई वो हमारे पास होएगा ही नहीं, या तो हमने मना ही कर दी, या फिर भाई उसका ऐसा कर दिया वो चलाएगा चलाएगा, मतलब उसे दिक्कत ही नहीं आएगी। वो वाला डायलॉग है ना, दांत डाले पोत्ता भरते। हाँ, तो सर ने आपको बिल्कुल सही बताया। काम बिल्कुल जेन्युइन होता है दोस्तों, कोई फेक काम नहीं है। बस आपसे हमारी सिर्फ और सिर्फ एक रिक्वेस्ट रहती है, प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए और पूरी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दिया करो यार। बस हम इसी चीज़ के लिए मेहनत करते हैं। हम लाइक शेयर अपने भले के लिए नहीं चाहते, आपके भले के लिए चाहते, क्योंकि हर बंदा को यार बिल्कुल फ्री में सीखे, हमारा मोटिव यही है। कोई भी यार पैसा वैसा ना दे, क्योंकि ये दल्ले जो बैठे हैं ना इंस्टीट्यूट खोल खोल कर के, भाई हमें 20,000 दो एक महीने के, ये दो वो दो, तो भाई 20,000 किसी के हराम के नहीं आते, फ्री के नहीं आते पैसे, ठीक है ना। तो ये चीज़ें भाई नोट कर ला करो, क्योंकि ये चीज़ें भाई कोई नहीं बताता यार, मतलब नोट ये जो पॉइंट होते हैं ना, ऐसे ही चीज़ यूट्यूब पे कोई सिखाता ही नहीं है। क्यों नहीं सिखाते? क्योंकि भाई उन्हें ये सिगरेट पॉइंट रखना होता है, पर भाई हमारे अंदर वो वाली चीज़ नहीं है। हम खुलतम जो काम होता है खुलतम, मतलब कि किसी फॉल्ट के अंदर बिल्कुल अंदर तक घुस के बताते हैं कि हाँ ये होना है। तुमने यहाँ देखा भी होगा भाई, जो आगे रिपेयर करके ही दे देते हैं, मतलब वही फॉल्ट करते हैं। हम कॉम्प्लिकेटेड फॉल्ट रिपेयर करते हैं, जो ऐसे ऐसे फॉल्ट है कि भाई मतलब यार ये हो नहीं पाएगा, तो उसी चीज़ को हमें करने में मज़ा आता है। देखिए यहाँ पर अभी हमने जो है सोल्डिंग बिल्कुल अच्छे से कर दी है। जहाँ पर आपके लेफ्ट और राइट वाले यहाँ पर जो दिए गए थे वो सभी जगह हमने लगा दिए। अब देंगे 12 वोल्ट से। अब 12 वोल्ट कहाँ से देनी है, कैसे देनी है, वो अभी आपको दिखा देंगे। तो दोस्तों यहाँ दे सकते हैं, अब यहाँ पर हम इसको 12 वोल्ट देंगे डीसी की। प्लस वाला तार हम जोड़ रहे हैं यहाँ पर। देखिए मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ, शायद आपको दिख जाएगा। देखिए डीसी का प्लस हमने यहाँ पे ऑप्शन है कि आप 8 से 24 वोल्ट दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 24 वोल्ट यहाँ पर दे रहे हैं हम, ठीक है। चाहूँगा शायद मैंने 12 बोल दिया था, कोई ना 12 दे, 12 दो 24 दो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब बोर्ड में दोस्तों 12 वोल्ट 24 वोल्ट मैं आपको बता देता हूँ। ये जो डायोड है 12 वोल्ट का है, ये हमारा 24 वोल्ट का। चलिए आपको दोस्तों पहले मैं चला के दिखा देता हूँ, जिससे कि मन में दुर्विधा ना रहे भाई। ओ भाई तो भाई साथ दोनों तारे एकदम लो मीटर दो, मीटर तो आपको दिखा देना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पर हमने अच्छे से प्लग लगा लिया है, और यहाँ पर इसको हम करेंगे चेक। एक ग्राउंड ले लेंगे। ये देखिए 12 वाली लाइन है, ठीक है ना, ये देख सकते हो, बहुत अच्छे से देख लीजिए। बिल्कुल 12 की राइट आ रही है बिल्कुल। चलिए तो यहाँ पर अभी हम इसको लगाएंगे दोस्तों। आयरन ले लेंगे और अपना सोल्डर पेस्ट वगैरह तैयार रखेंगे और इसको करते हैं यहाँ पर सोल्डिंग। देखिए अब आपको लगाना कहाँ पर है, एक ग्राउंड कोई ग्राउंड दे देना। कहीं भी आप एक ग्राउंड दे सकते हैं जहाँ पर आपको अच्छा लगे, कोई ज़्यादा झंझट ना हो, कहीं भी आप एक साइड में लगा सकते हैं। तो हम वहाँ पर एक USB वाले पोर्ट पे ग्राउंड देंगे, वो लोहे का पोर्ट है। तो दोस्तों यहाँ पर अभी हमारा प्लस पॉइंट जो है वो हम यहाँ पर प्लस पॉइंट वाले पे सोल्डिंग कर रहे हैं, ताकि हमारा तार जो है वो प्लस वाला अच्छे से हो जाए। माइनस का तो हमने दे दिया,
और प्लस के हम यहाँ तैयारी कर रहे हैं ताकि अच्छे से यहाँ पर सोल्डिंग जो है लग जाए। क्योंकि पहले आप इस तरह सोल्डिंग कर लीजिए ताकि आपका जो तार है वो अच्छे से यहाँ कनेक्ट हो जाए। ये देखिए यहाँ पर आपका प्लस वाला ये माइनस का जोड़ देंगे और प्लस वाला जो है आपका प्लस का वहाँ पे जोड़ देंगे। अब जो मेन वायर है ये तो देखिए यहाँ तक हर कोई बंदा कर लेगा। अब जो मेन वायर है वो इसके जोड़ने रह गए हैं, जो कि लेफ्ट राइट और ग्राउंड हैं। तो वो आपको कहाँ से लेने हैं, कैसे लेने हैं, चलिए यही चीज़ दिखाएंगे अब आपको। ये तो दोस्तों आप यहाँ थोड़ा जूम में आपको दिखा देता हूँ करके, देखिए आपका माइनस वाला जुड़ गया, आपका प्लस वाला जुड़ गया, जो हमने 24 वोल्ट वाला यहाँ पर दिए थे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपके स्पीकर के जुड़ गए, लेफ्ट राइट वाले दोनों स्पीकर थे। ठीक है, ये वाला आ रहा है इधर और ये वाला आ रहा है, आपके ये जुड़ गए यहाँ पर। सिंपल है, क्लियर हो गया आपको ये वाला। अब आपकी जो 3 तार है यहाँ पर, ये लेफ्ट राइट और ग्राउंड, यहाँ पर आप देख लीजिए। अब ये कहाँ पर जोड़ना है आपको, यहाँ पर ध्यान देना है बिल्कुल, इसकी मत करिएगा, वीडियो पूरी देखते रहिए। यहाँ पर आपको कहाँ पर करना है ये आपको पूरा देखना है प्रॉपर। देखिए मैं एक बार में ही बता सकता हूँ कि इसमें ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, लेकिन जो मेरे भाई नए टेक्नीशियन हैं, पहली बार इस काम को कर रहे हैं, तो उनके लिए बताने के लिए एक बहुत सिंपल तरीका है, बहुत यूनिक तरीका है, वो मैं आपको बताऊंगा, जो कि आज तक यूट्यूब पे किसी ने नहीं बताया होगा। शायद बताया भी होगा तो सही तरीके से समझाया नहीं होगा कि क्या सीन रहता है। तो वो चीज़ अब आज मैं आपको दिखा दूंगा, इन 3 तार को लगाने का बिल्कुल यूनिक तरीका। मतलब जो ये आप एक बार में ही बेफिक्र होकर यहाँ पे के सेट कर लोगे कि भाई यहाँ पे आवाज़ आ रही है, उसे यहाँ लगा देना है। क्योंकि दोस्तों अगर यहाँ पे गलती से भी आपने ये जो 3 तार हैं अगर इसने बोर्ड में गलत लगा दिए तो आपका बोर्ड भी खराब, आपके ये भी खराब, ठीक है ना, तो दिक्कत हो जाएगी बहुत बड़ी। चलिए करते स्टार्ट और इसको तो दोस्तों ये हमने तीनों तार लगा लिए हैं, ठीक है। अब इसमें जो बीच वाला है ग्राउंड पॉइंट है हमारा, ये जो हमने ग्राउंड पॉइंट दिया है, तो इसको हम यहाँ दे देंगे। हो सका आप यहाँ से यहीं दे दो, कोई भी दिक्कत नहीं है, फिर भी हम वहाँ पे ले आए हैं। अब यहाँ पे ये हमने यहाँ से ग्राउंड पॉइंट लिया, चलिए ग्राउंड दे दिया। अब है मेन, ये जो 2 तार हैं अब आपको एक देने कहाँ पे हैं, ये 2 तार, ये 2 तार लेफ्ट और राइट जो मेन है। तो इनके लिए एक बहुत सिंपल सा है, आपको एक 100K की रेजिस्टेंस लेनी है, 100K की ले लो या 1K की ले लो, जैसे 100K की रेजिस्टेंस लेनी है। ऑडियो वीडियो करनी पड़ेगी कनेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर अभी हमने सारे कनेक्शन वापस कर दिए। माफ़ी चाहूँगा वीडियो बीच में रुक गई थी, अचानक से रुक गई। तो यहाँ पर देखिए जो कनेक्शन लगे हुए थे, ये ब्लैक वाला उधर वो बैक लाइट का, और हमने मेन लीड लगा करके यहाँ ऑडियो वीडियो की लगा दी, उसको हम स्टैंड बाय सब रिलीज़ कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये देखिए लेफ्ट लेफ्ट। अब हमारा टीवी ऑन है, मैं देख लूँगा, ठीक है टीवी ऑन है। अब हमें करना क्या है, सिंपली ये यहाँ से एक रेजिस्टेंस लेकर के यहाँ सारों पे छुआ छुआ करके देखनी है। चलिए अभी आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर ना गाइस छुआ के देखनी, मतलब यहाँ पर बता तो हम एक बार के मिल सकते हैं आपको कहाँ लगानी, लेकिन जो नए टेक्नीशियन है, जो नए बंदे हम देख रहे हैं, उनके लिए हम यहाँ पर बता रहे हैं आपको। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों आप, ये वाली यहाँ पर रेजिस्टेंस जो है यहाँ पर लगा रहे, कितने की है सर, 10K की यहाँ पर लगा रहे। आवाज़ भी सुन सकते हैं, आवाज़ भी आपको सुनाई दे रही होगी। तो यहाँ पर इस तरह से आपको लपेट देना है, देखिए किस तरह से यहाँ पर हमने लगा दिया है। तो सर एक मिनट चुप रहना, हमारी ऑडियंस जो अच्छे से सुन पाए सर, क्योंकि हम आपको भी अच्छे से सुना पाएंगे। अब आप सीधा सुनना, ठीक है। अब आप ये मत ध्यान कि ये देखिए हम इधर से चलेंगे, ये देखिए
तो यहाँ पे हमारी 2 रेजिस्टेंस है, ठीक है। एक ये वाली रेजिस्टेंस, इसके ऊपर वाली सर ये वाली रेजिस्टेंस है, ठीक है। यहाँ देख लीजिए, आपको मैं पास से दिखा देता हूँ, देखिए। क्योंकि सर देखिए हमने टेस्ट पॉइंट जो है ना ये लिया, देखिए सर हमें नहीं पता था कि कौन सा है कौन सा नहीं, हमें पता है डेटा शीट से, लेकिन हम आपके हिसाब से बना रहे हैं कि हमें किसी लिए नहीं पता है। देखिए ये ऐसे लगा करके आपको इस तरह से ढूंढ के देखना है। ये देखिए एक्टिवेट है, अभी ऑफ हो गया है वो, क्योंकि यहाँ पे चैनल चेंज हो गया है। ये देखिए अभी मैं आपको दिखा दूंगा चला करके चैनल। तो एलईडी भी हमारी ऑन हो रही है दोस्तों, बने रहिएगा वीडियो में। कन्यादान हम तो खाली लखनऊ जाता ना एग्जाम। चलिए दोस्तों इनको यहाँ पे ही लगा लेते हैं, फिक्स करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। आपने देख लिया होगा दोस्तों, यहाँ पर जो ये रेजिस्टेंस है छोटे वाली, इन पे आपको लगा करके, और आपको फाइनली हम लगा करके दिखाते हैं। इसमें देखिए बिल्कुल चल भी जाएगा। यहाँ पर अभी जो हमारा तार है जो रेजिस्टेंस पे लगाया जा रहा है वो मैं आपको दिखा दूँगा। देखिए अब देख लीजिए, देखिए आपको दिख रहा होगा, थोड़ा जूम कर देता हूँ मैं। तो अभी वहाँ पर ये तो जो 3 तार थी लगाए जा रहे हैं, तो अभी जब लग जाएगा मैं आपको आराम से बिल्कुल क्लियरली दिखाऊंगा, तब आप देख लेना। अभी सर का हाथ अड़ रहा है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर अभी ना लगा दिए गए हैं। यहाँ पर देखिए मैं आपको एक बार नॉर्मली आपको फाइनल दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर 3 तार दिए गए थे जो आपको लगाने थे, बिल्कुल जो रेड वाला है लेफ्ट वाला और पीला राइट, बीच का ग्राउंड वाला बिल्कुल इधर रखा है, बिल्कुल आपको संतरे कलर का। देखिए यहाँ पर आपको इस रेजिस्टेंस पे देखिए लगानी है। देखिए इधर दिख रहा है आपको, लेफ्ट राइट आपका लग गया, रेड वाला आपका लेफ्ट है और पीले वाला आपका राइट है, ठीक है। ये तो लग गया। और ग्राउंड का जो था बीच में वो हमने यहाँ पर एक माइनस में ग्राउंड दे दिया, ठीक है। बहुत सिंपल है, आपने देख लिया होगा। देखिए आप देख लीजिए एक बार और। अब हम इसको आपको चला करके दिखाते हैं। एलईडी टीवी कर दिया ऑन, और बहुत से गलती क्या करते हैं, ऑडियो वीडियो के पीछे ही लगा देते हैं, तो एलईडी ऑन होते मतलब ऑन होने से पहले ही वो बजने लग जाती है, तो वो चीज़ गलत है। तो मैं अब आपको दोस्तों यहाँ पे स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ, मतलब जैसे प्रॉपर काम करती है ना ओरिजिनल, ऐसे काम करेगी। तो स्टैंड बाय से रिलीज हुई और इसमें ऑडियो वीडियो लगी हुई है, तो आवाज़ आ जानी चाहिए। तो टी सीरीज वगैरह लिखा आएगा जो भी आता है, ये देखिए आवाज़ आने लगी। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए स्पीकर यही बज रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये देखिए जैसा मैं चाहता था, ये देखिए, बस और कहीं और कनेक्ट करता हूँ। ये देखिए ठीक है, हमारे पूरे बराबर एकदम ऐसे चल रहा है जैसा चलना चाहिए, प्रॉपर कोई भी दिक्कत नहीं है, एकदम फिनिशिंग के साथ। ये देखिए बंद करके चलाता हूँ, बंद किया, दोबारा ऑन किया, और अब देखिए दोस्तों मैं यहाँ से स्टैंड बाय से रिलीज करूँगा, और ये देखिए दोस्तों अभी ऑन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ, तो 6 सेकंड बाद पेयर होता है। स्टैंड बाय से रिलीज किया और इसमें अभी साउंड आ जाएगा। तो दोस्तों आपको ये तरीका कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बता देना। वीडियो अच्छे तो लाइक कर देना, दोस्तों शेयर कर देना। दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट वीडियो थी, ये देखिए। और इसके लिए सूटेबल है दोस्तों, 12-12 वाट के स्पीकर है, 15-15 वाट का हमने यहाँ पे चैनल लगा दिया है। और ये देख सकते हो CA 21 या 3110, ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, ऑफलाइन आराम से मिल जाएगा, काफी सस्ते प्राइस में मिल जाएगा, और आपका एलईडी टीवी इस तरह से आप रिपेयर कर सकते हो। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, थैंक यू। और प्लीज़ ज़्यादा वीडियो देखेगा दोस्तों अपने शेयर में कर देना, दोस्तों को शेयर कर देना, और जय श्री राम लिखना बिल्कुल ना भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नहीं जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, जय श्री राम।